Hello everyone, I hope everyone is fine. Okay, now you are in TY, so you have become more vocal in expressing your views. When we are in the lecture and if I shout, Jyoti madam is shouting, we are not able to show our views. We need to keep mum in front of the teacher. But now what is the scene? We are behind the videos. Even I am speaking behind the video and you are watching and listening to my video. And so it is your liberty to like or dislike my video. I don't get many likes. I know, I understand that I'm not worth it. But yeah, somewhere your dislike has given me a bright light to improve myself. So I'm thankful to that one guy who has disliked my video. Thank you very much. Chaliye hum aage dekhte hain. We were discussing about scheduling algorithms. We have completed all the numerical algorithms, FCFS, SJF, priority and round robin. Now we will be discussing a new algorithm, new type of algorithm, that is multi-level queue scheduling. In this case, you have to assume that processes can be classified in two more categories. Up till now, we were aware of the processes. Those were independent processes and cooperating processes based on the resources, if they are sharing or not sharing. Processes agar resource share kar rahe hain, to those processes are called cooperating processes. And if the processes are not sharing the resources, then the processes are called independent processes. Now, when we look at the system, our systems means laptops or desktops you are working with. When we press Ctrl Alt Delete, a task manager is opened and there are number of processes running. But when we work with the PC, then there is only one process. Fine. So what is this thing that the process which we are working with is having higher priority as compared to other processes which are running behind the scenes? यानी कुछ प्रोसेसेस होते हैं जिनकी प्रायोरिटी बहुत ज़्यादा होती है, जो यूज़र को हमेशा चाहिए होता है, बट कुछ प्रोसेसेस ऐसे होते हैं जो सिस्टम को रनिंग स्टेट में रखने के लिए भी ज़रूरी होते हैं और वो हमेशा बैकग्राउंड में वर्क करते ही रहते हैं. तो उस केस में प्रायोरिटी के हिसाब से या तो बहुत टाइम एग्जीक्यूशन के लिए ले रहा है प्रोसेस, तो ऑपरेटिंग सिस्टम उसको स्टॉप करके बिहाइंड द सीन्स डाल देगा और यूज़र को एक्सक्लूसिव मोड में एक पर्टिकुलर प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने का चांस देगा. तो प्रायोरिटी एक केस हो सकता है. एंड दूसरा केस क्या हो सकता है कि वो अपना टाइम ज़्यादा ले रहा है. तो उस केस में प्रोसेस का वापस से क्लासिफिकेशन हम दो टाइप्स में कर सकते हैं, फोरग्राउंड प्रोसेस एंड बैकग्राउंड प्रोसेस. फोरग्राउंड का मतलब क्या, हाई प्रायोरिटी और जो कम टाइम ले रहे हैं एग्जीक्यूशन के लिए वो सारे क्या हो जाएंगे, फोरग्राउंड में एग्जीक्यूट होंगे. और जो इसके अपोजिट हैं, ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, कम प्रायोरिटी वाले प्रोसेसेस हैं, तो वो बैकग्राउंड में रन होंगे. तो अब क्या है मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में क्या होगा कि जो आपका रेडी क्यू है उसको भी वापस से डिवाइड कर देंगे. एंड डिवाइड किस में करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट सब क्यूज में डिवाइड करेंगे. तो ये स्ट्रेटेजी क्या है, मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग. This strategy of dividing the ready queue into small sub queues depending upon the foreground and background processes is called multi-level queue scheduling. So processes might be permanently assigned to one queue. कोई एक पर्टिकुलर क्यू, सब क्यू, रेडी क्यू के अंदर जो हमने सब क्यूज बनाए हैं उसके अंदर एक पर्टिकुलर क्यू के अंदर प्रोसेस को हम एलोकेट कर देंगे, लेकिन वो एलोकेशन किसके ऊपर बेस्ड होगा, मेमोरी साइज ऑफ द प्रोसेस, प्रोसेस की प्रायोरिटी एंड प्रोसेस का टाइप फोरग्राउंड है या बैकग्राउंड है. और हर एक इंडिविजुअल क्यू का अपना खुद का शेड्यूलिंग एल्गोरिदम होगा. फाइन, शेड्यूलिंग एल्गोरिदम का मतलब क्या है, इट कैन बी आदर प्रायोरिटी शेड्यूलिंग, इट कैन बी आदर फर्स्ट
come first serve HAF any scheduling algorithm. So here in this example, I'm talking about only current scenario. Foreground queue might be scheduled using round robin scheduling algorithm and background scheduling jo algorithm hai wo kya use kar raha hai, FCFS use kar raha hai. In addition, there needs to be scheduling among the queues itself. Now what happens, there might be situation that n number of queues are also there. So कौन से वाले क्यू के प्रोसेस पहले एग्जीक्यूशन में जाएंगे और कौन से वाले प्रोसेस के बाद में जाएंगे, तो उसके लिए भी शेड्यूलिंग चाहिए. तो जितने सब क्यूज हैं उसका उनके बीच में शेड्यूलिंग के लिए भी क्या यूज़ करेंगे, हम वापस से शेड्यूलिंग एल्गोरिदम यूज़ करेंगे. हर एक इंडिविजुअल सब क्यू का शेड्यूलिंग एल्गोरिदम होगा, प्लस आपस में क्यूज भी शेड्यूलिंग करने के लिए क्या यूज़ करेंगे, जो एल्गोरिदम है वो यूज़ करेंगे. एंड नॉर्मली वो कौन सा एल्गोरिदम हो सकता है, प्रायोरिटी एल्गोरिदम हो सकता है. सो फॉर एग्जांपल, अ मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग, यहाँ पर एक क्यू है जो कौन सा क्यू है, रेडी क्यू है, उसको हमने 5 क्यू में डिवाइड कर दिए हैं एंड ईच क्यू इज हैविंग प्रायोरिटी ओवर द अदर प्रोसेसेस. सो लोएस्ट प्रायोरिटी प्रोसेस कौन सा है, स्टूडेंट प्रोसेस है. स्टूडेंट प्रोसेस का लोएस्ट प्रायोरिटी है एंड हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला कौन सा प्रोसेस है, सिस्टम प्रोसेसेस है. उसके बाद इंटरएक्टिव प्रोसेसेस है, इंटरएक्टिव एडिटिंग है, बैच प्रोसेसेस है. ये सारे प्रोसेसेस की कैटेगराइजेशन की कर दिया है. स्टूडेंट का प्रोसेस का मतलब क्या, कोई भी वर्क स्टूडेंट जो कर रहा है या पर्सन कर रहा है. बैच प्रोसेसेस का मतलब क्या है, कुछ भी कैलकुलेशंस चलते ही रह रहे हैं. इंटरएक्टिव एडिटिंग प्रोसेस का मतलब क्या है, कॉपी पेस्ट हम करके कुछ प्रिंटिंग दे रहे हैं. ये सारे क्या है, प्रोसेस के टाइप्स हैं. जस्ट एन अजम्पशन कि रेडी क्यू को हमने 5 सब क्यू में डिवाइड कर दिया. अब हर एक क्यू के अंदर अनदर पॉसिबिलिटी इज टू टाइम स्लाइस अमंग द क्यूज. टाइम स्लाइस अमंग द क्यूज मीन्स वॉट, के रेडी क्यू है, क्यू के अंदर पार्ट्स कर दिए, पार्ट्स के अंदर वापस से हमने शेड्यूलिंग दे दी. अब शेड्यूलिंग दे दी तो अब उसमें से भी हम कर सकते हैं वापस से शेड्यूलिंग. इस तरीके से कर सकते हैं कि फोरग्राउंड प्रोसेस जो हैं उसको मैक्सिमम एक्सिक्यूशन का टाइम दें और बैकग्राउंड प्रोसेसेस जो हैं उनको आराम से कम एक्सिक्यूशन का टाइम दें. तो 80% ऑफ टाइम सीपीयू शेड्यूलिंग किसकी हो रही है, राउंड रॉबिन की हो रही है, और उसके अंदर कौन से प्रोसेसेस आ रहे हैं, फोरग्राउंड प्रोसेसेस आ रहे हैं. एंड बैकग्राउंड प्रोसेसेस जो हैं उसके अंदर शेड्यूलिंग हो रही है, वो कौन सी शेड्यूलिंग हो रही है, FCFS शेड्यूलिंग हो रही है. एंड वो सिर्फ 20% सीपीयू का टाइम लेकर एग्जीक्यूट कर रहा है. सो दिस इज नथिंग बट मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग एल्गोरिदम में दिस इज एल्गोरिदम. और इसके अंदर हमने रेडी क्यू को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, 5 पार्ट्स में डिवाइड किया है. एंड पार्ट्स पार्ट में डिवाइड किया है और एक प्रोसेस अपने जिस क्यू में एलोकेट हो गया है वो क्यू के अंदर ही रहेगा. अगर उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा भी है तो भी वो क्यू को छोड़ के बाहर दूसरे क्यू में नहीं जा सकता. दैट इज़ योर मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग.